दोस्तों, आज हम आपको सर्दी खांसी जुखाम के घरेलू उपाय के बारे में बताते हैं। अगर आपको सर्दी या जुखाम हो जाए तो क्या करें। तो सबसे अच्छी दवा है हल्दी। जी हाँ दोस्तों, हल्दी का दूध पियो, हल्दी का पानी पियो। पानी को गर्म करो, उसमें हल्दी डालकर चाय की तरह पी लो। हल्दी का दूध तो हम सभी जानते हैं कि सर्दी ठीक करता है। खांसी हो जाए या सर्दी के साथ खांसी हो तो अदरक का रस ले लो, थोड़ा पान का रस ले लो, दोनों को बराबर मात्रा में ले लो और हल्का गर्म करो। शहद मिलाकर पी लो। ये खांसी को ठीक करता है और खांसी के साथ सर्दी को भी ठीक करता है और सूखी खांसी को भी ठीक कर देता है। कई बार खांसी ऐसी हो जाए किसी को कि खांसते खांसते चेहरा लाल पड़ जाए। खांसी शुरू हो तो रुके ही ना, 2-3 मिनट खांसते रहो। तो ऐसी खांसी में आधी अदरक लो और उसको भून लो। आग में भूनो। आग जलाओ गैस बर्नर पे, उसमें अदरक के चिमटे से पकड़कर भून लो। जब वो भून जाए तो उसको हल्दी पाउडर में डाल दो तो हल्दी उसमें चिपक जाएगी। उसके बाद हल्दी चिपका हुआ अदरक जैसे ही मुंह में रखोगे, कुछ देर में ही खांसी बंद हो जाएगी। और एक दवा आपको बताता हूँ खांसी की। अनार को गर्म करके खाओ। वैसे तो अनार ठंडा खाया जाता है, लेकिन अनार के दाने इनका या तो रस निकाल लो, इसको गर्म करके पी जाओ, खांसी ठीक करेगा। या अनार के दाने को गर्म करके खा लो, चबा के, तो भी खांसी को ठीक कर देगा। और एक घरेलू दवा बताते हैं, काली मिर्च। जी हाँ, काली मिर्च में 2 टुकड़े करके मुंह में रखकर और चूसना शुरू कर दो, खांसी एकदम बंद करता है। और दालचीनी का टुकड़ा मुंह में चूसना शुरू कर दो, खांसी बंद कर देता है। तो ये आज का था सर्दी खांसी जुखाम सही करने का घरेलू उपाय। अगर हमारे ऐसे ही नए वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। धन्यवाद।